फ्रेंड्स, मैं हूं निदा और आज मैं आप सबको बताऊंगी सर्दी जुकाम को दूर करने के 10 घरेलू उपचार। चलिए शुरू करते हैं। सर्दी जुकाम वैसे तो एक आम सी बीमारी है, पर अगर इसका इलाज सही तरीके से या फिर समय पर ना किया जाए तो यह रोग खतरनाक रूप भी ले सकता है। जुकाम अपने साथ साथ और भी कई प्रकार की परेशानियों का कारण बन सकता है, जैसे कि बलगम, सिर दर्द और बदन दर्द। सर्दी के मौसम में जुकाम की समस्या और भी भयंकर हो जाती है, इसलिए हमें इस बीमारी का इलाज समय रहते कर लेना चाहिए ताकि हम इससे होने वाले नुकसान से बच सकें। इसके अलावा फ्रेंड्स, इन उपायों को करने का सबसे अच्छा फ़ायदा यह है कि इनसे कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं होते हैं। सर्दी जुकाम नाक से शुरू होता है और धीरे धीरे पूरे शरीर पर प्रभाव पड़ने लगता है। सर्दी जुकाम से छुटकारा पाने में ये घरेलू उपाय बहुत फ़ायदेमंद होते हैं। नंबर 1, यदि आपको गले में खराश की परेशानी है और आपकी नाक भी बंद हो जाए तो एक गिलास गर्म लेकर उसमें चुटकी भर नमक मिलाकर गरारे करिए। इससे आपके गले की खराश भी दूर हो जाएगी और ये नुस्खा कीटाणुओं को शरीर में दोबारा आने की संभावनाओं को भी कम कर देता है। नंबर 2, हल्दी का सेवन भी जुकाम के उपायों में से बहुत असरदार है। सर्दी जुकाम होने पर हल्दी वाला दूध, इससे गले का कफ दूर होता है और जुकाम में आराम मिलता है। हल्दी का एक छोटा टुकड़ा जलाकर उसका धुआं लेने से भी नाक तेजी से बहती है, जिससे कि जुकाम में जल्दी राहत मिलती है। नंबर 3, जुकाम की वजह से पाचन तंत्र भी बिगड़ जाता है, इसलिए हल्का भोजन करना चाहिए जिससे कि खाना अच्छे से पच सके। नंबर 4, गर्म पानी के एक गिलास में नींबू निचोड़कर उसमें 1 चम्मच शहद मिलाकर पीने से विटामिन सी की कमी दूर हो जाती है। विटामिन सी का सेवन इस इलाज में बहुत लाभकारी होता है। नंबर 5, सर्दी जुकाम में खजूर का सेवन भी बहुत लाभकारी होता है। इसे 1 गिलास दूध में खजूर को उबालकर सेवन करने से जुकाम में आराम मिलता है। नंबर 6, जुकाम से परेशान व्यक्ति को आराम करने के साथ साथ ज़्यादा पानी भी पीना चाहिए और इसके अलावा आप फलों का रस भी पी सकते हैं। नंबर 7, तुलसी का प्रयोग भी सर्दी जुकाम के उपचार में काफ़ी फायदेमंद होता है। तुलसी की पत्तियों को चबाकर खाएं या फिर पानी में उबालकर इसका काढ़ा बना लें। इस काढ़े को पीने से जल्दी आराम मिलता है। नंबर 8, तुलसी, पुदीना, काली मिर्च और अदरक की चाय सर्दी जुकाम से छुटकारा पाने का एक सबसे अच्छा उपाय है। नंबर 9, रोज़ाना दिन में 2 बार शहद और अदरक को मिलाकर सेवन करने से इस रोग में जल्दी आराम मिलता है। नंबर 10, लहसुन का सूप भी इस रोग में बहुत लाभकारी होता है। इसके अलावा फ्रेंड्स, सर्दी जुकाम होने पर रोगी को भरपूर नींद लेनी चाहिए और हल्का फुल्का योगा भी करना चाहिए। इससे शरीर की बीमारियों से लड़ने की क्षमता बढ़ती है। तो फ्रेंड्स, आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई है तो लाइक कीजिए और इस तरह की और वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब